सब्सक्राइब करें इंडिया ऑन रोड ट्रिप यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को कर लें एक्टिवेट ताकि हमारे नए टूर्स की इंटरेस्टिंग वीडियोस कहीं आपसे मिस ना हो जाएं। बहुत देर कर दी यार आपने। अबे मैं फ्लाईओवर के उस तरफ रुक के तेरे को फोन कर रहा था। मैंने आपको फोन करके कहा था कि मैं हयात क्रॉस करते हैं। मैं तब तक फोन जेब में रख के चल चुका था। अच्छा चलो चलो। तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जरज कुमार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इंडिया ऑन रोड ट्रिप। तो आज फिर एक नई सुबह है। आज हम जा रहे हैं एक नए डेस्टिनेशन पर जो कि है जेवर। और किरण भाई ने आने में काफ़ी लेट कर दी। वाओ क्या मॉर्निंग है भाई, मज़ा आ गया। तो बाकी लोग हम लोगों को मिलने वाले हैं DND पर। और तो हो सकता है कुछ दिनों में मेरा रहना यहाँ पर हो सकता है। ये एवेंजर्स का ग्रुप है। मेरे फादर भी इन्हीं के साथ गए हुए हैं आज। यार आज का सूरज तो कसम से देख के मजा ही आ गया। अब कैमरा जस्टिफाई कर रहा है नहीं कर रहा है, सुपर। कैमरा जस्टिफाई कर रहा है नहीं कर रहा है पता नहीं सकता, लेकिन मजा आ गया किरण भाई को भी। वाह, फिर से एक बार और। एकदम संतरे की तरह हो रखा है। ओ क्या बात है, अभी तो बहुत बाइकर्स हैं यहाँ पे। तो यहाँ से राइड स्टार्ट हो गई है, सभी लोग आ गए हैं यहाँ पर। ताऊ हट जा। वाह, इस पे चलाने का मजा बाइक तो। यमुना एक्सप्रेस पे यहाँ से चालू हो रहा है। चालू हो गई है बहुत बढ़िया सी, हल्की हल्की रिम झिम। लेकिन इस GoPro को देखना पड़ेगा, GoPro को अंदर करना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो वाटर प्रूफ है वो एक पॉइंट लगाने के बाद होता है।
और वो पॉइंट इस समय निकला हुआ है। बहुत तेज बाइक्स निकल रही हैं यहाँ पे, बहुत तेज, 200 250 प्लस जा रही हैं। तो हम लोग जेवर पे ढाबे के लिए उतर गए नीचे। आई थिंक कुछ को पेट्रोल भरवाना है और कुछ को हाईवे मसाला पे जाना है। ओह बाइक्स मैन, बाइक बहुत ज़्यादा हीट हो गई नीचे से। आई कैन फील द हीट। इधर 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 इस साइड कह रहे इस ओ 1000 cc ट्रैम। तो हम लोग अब टोल क्रॉस करके शिवा ढाबा पे आ गए हैं, जो ये टोल के जस्ट बाद है। यहीं ब्रेकफास्ट होगा और यहीं बंदर नाचेगा हमारा। वो बहुत गर्मी बढ़ गई है एकदम से। ये तो अब यहाँ ढाबे से निकल रहे हैं और बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गई। जो मौसम सुबह एकदम बेहतरीन हो रहा था, अब हालत ख़राब कर देने वाला है। और कुछ ड्रोन शॉट्स लिए हैं। आई होप आपको अच्छा लगे होंगे।
तो ये मेरे साइड में बुद्धा इंटरनेशनल का सर्किट है जहाँ पे ये रेस होती है और बहुत शानदार लग रहा है। तो अब मैं एम्स पहुँच गया हूँ, सरोजिनी नगर के बिल्कुल नज़दीक। बाकी राइडर्स प्रीत विहार की तरफ को निकल गए हैं, वहीं से डीएनडी को नहीं चढ़ के एक रास्ता अक्षरधाम को निकल जाता है, तो बाकी राइडर्स वहाँ निकल गए हैं। तो इस वीडियो को यहीं क्लोज डाउन करता हूँ और आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर तो खैर इसमें करने लायक क्या है, ऐसा कुछ भी नहीं है। कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा कैसी लगी है और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है और आपको आने वाले समय में बहुत सारे अच्छे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाते हैं। तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। करीब 16 तारीख को मैं सोमनाथ को निकल रहा हूँ, तो सोमनाथ गुजरात में जो है वहाँ की बहुत बढ़िया वीडियोस आपको मिलेंगी, सोमनाथ बीच की और मंदिर की वहाँ की। और कोशिश करूँगा वहाँ से नज़दीक ही दीव भी है, दमन और दीव। दमन अपोजिट साइड में, दीव सोमनाथ के बिल्कुल नज़दीक है, 50-60-100 किलोमीटर के अंडर में होगा। तो वहाँ जाने की पूरी कोशिश रहेगी, वहाँ की वीडियोस भी आपको मिलेंगी। तो इस वीडियो को यहीं क्लोज डाउन करता हूँ। सो दैट्स ऑल फॉर नाउ, दिस इज राज कुमार फ्रॉम इंडिया ऑन रोड ट्रिप। बाय बाय, टेक केयर।